नमस्कार आपण समस्त को बरखमापत्र चैनल को बहुत बहुत स्वागत। सब्सक्राइब करंतु बरखमापत्र चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करंतु सर्वप्रथम आम वीडियोज नोटिफिकेशन पाइबा पाए। दर्शक बंधु एबे ऋतु बदलिलाणी वर्षारू शीत को आसिलाणी ऋतु बदली हबारू आमर विभिन्न प्रकार समस्या देखा जाउचे जेपरी ठंडा काश कफ जर मुंडबिंधा एवं जेहेतु 2020 रे कोविड-19 टा बहुत मारात्मक होता है। कोविड-19 बढ़ियार मध्य चांसेस अधिका रही एवं एही शीत दिन रे कोविड-19 बढ़ी जिबारु लोक मानकर छाती रे जंत्रणा होता है। छाती रे बहुत मात्रा रे कफ जमी हो जाए एवं सेमानकर ठंडा काश कफ जर परी समस्या अधिकरू अधिक मात्रा रे देखा जाए। सेतिपाई कि आजिर वीडियो रे आमे जानिबा केते गुडे घरोई उपचार जोटा करिबा द्वारा आमर ठंडा काश कफ जर समस्या कमिबारे लागिबो एवं आमर गला जदि दरज होतिबो सेटा भल होइताय एवं आमर को जदि बारंबार छिंक होतिबो काश होतिबो छाती रे जंत्रणा होतिबो एई सब समस्या मध्य धीरे धीरे कमी जिवो। ताहले दर्शक बंधु चलतु जानिना बा कि कौन घरोई उपचार रही यही समस्या दूर हवा पाई कि प्रथम घरोई उपचार पाई कि आपण को दरकार बहुत साधारण जिनिस जेपरी आपण को दरकार होते गोटे खंड अदा एवं अल्प टिके नाकु मुहु। प्रथमे आपण अदा को भल भाव ग्रेट करदेबे किंबा भल से घसी देबे एवं ताकू छोट छोट खंड करदेबे। तापरे सेतुरु आपण तार रसटा को चिपुड़ी को बाहर करदेबे। चिपुड़ी की गोटे चामच रे किंबा गोटे गिनारे काढ़िला परे जेतिकी मात्रा रे आपण अदार रस काढ़िथिबे सेतिकी मात्रा रे आपण सेथिरे महू मिसाई देबे। दुईटा जाक को मिसाई कि गोटे भल मिक्सचर तैयारी करिवे। एही मिक्सचर को जदि आपण प्रतिदिन 4 रु 5 थर गोटे छोट चामच खाउचंती ताहाले देखिबे किपरि आपणकर छाती रे जंत्रणा कफ काश एवं छिंक हबार समस्या धीरे धीरे कमिया को लागिबो एवं आपन को जदि लागुची कि आपनकर कोविड पॉजिटिव होई पारि थांती ताहाले एई घरोई उपचार करिबा द्वारा आपनकर ठंडा कमी जिवो एवं आपनकर छातीर जंत्रणा मध्य धीरे धीरे कमिया को लागि थाए। किंतु जदि आपण एटा न करिया को चाहुचंती ताहाले आउ एक गोटे भल घरोई उपचार अच्छी जोटा करने द्वारा आपणकर गला जदि दरज हो किंबा छाती रे जदि कफ जमा होतिबो किंबा आपणकर जदि छिंक होतिबो कफटा बारंबार होतिबो अधिका समय पर्यंत होतिबो सेटा को मध्य आपण किपरि दूर करि परिबे। सेति पई कि आपण को प्रथमे गोटे पैन को गैस रे बसेबा को अछि। आपण पैन को गैस रे बसेला परे सेतिरे आपण गोटे कप पानी दे देबे। गोटे कप पानी देला परे सेतिरे आपण गोटे अदा को कोरिकिना पकाइबे किंबा ताको छोट छोट खंड करिकी काटी देबे। पूरा छोट छोट काटिकी ताको पकाई देबे। पकाइकी पानी टाको फुटिया को देबे। 2 रु 3 मिनिट पानी भल से फुटी गला परे से पानी को आपण जो कप रे मापिकी पानीटा देइथिबे से पानीटा अधा हो जिवो आनिके से कप रे आपण छाणीकी रखिदेबे। जदि आपण छाणीबा को इच्छा करनांदी ताहले सेमिति मध्य आनी परिबे। आपण छाणी देला परे किंबा ग्लास को पानीटा आनिला परे सेथिरे आपण गोटे छोट खंड डालचीनी पकाइबे एवं सेथिरे आपण गोटे छोट खंड एवं सेथिरे आपण अल्प टिके नाकु महू मिसाइबे। एही सब सामग्री को मिसाइला परे ताकु 5 रु 10 मिनिट पर्यंत छाड़ी देबे। किंतु मने रखिबे कि एही घरोई उपचार करिबा पई हेले आपण को निश्चित भाव में पानी टाकू गरम ही पीबा को पड़िबो। जदि ठंडा होई जिवो ताले ताकू आउथरे टिके गरम कर देबे तापरे पीबे। एही घरोई उपचार टाकू आपण दिन जाक भितरे 3 रु 4 थर करंतु एवं प्रतिदिन कले देखिबे कि परि आपणकर छाती रे जंत्रणा गला दरज बारंबार काश हवा छिंक हवा किंबा आपण को ठंडा जदि रोहुची ज्वर जदि रोहुची एई सब समस्या धीरे धीरे कमिया को लागि थाए। किंतु जदि आपण एई घरोई उपचार मध्य करिया को चाहुनांती हेले आपणकर
अन्य एक घरोई उपचार अच्छी जहाँ को आपण जदि करूचंती ताहले सीए मध्य आपणकर छाती रे जंत्रणा आपण छाती रे भरी रहउथिबा कफ को मध्य दूर करिथाए। एई घरोई उपचारटा जो मानकर अल्प काश किंबा गळार अधिका दरज होथिबा सेही मानक पई उपकारी होइताए। सेथिपाई कि आपण को दरकार होइताए गोटे छोट खंड अदा एवं अल्प टिकेना को लुण। प्रथमे आपण गोटे पैन को गैस पर बसाइके ताकू हाई टू लो मीडियम फ्लेम रे रखिदेबे। तापरे सेथिरे आपण अदा को गोटे इंच किंबा छोट छोट खंड करिकी काटिदेबे। काटिकी पैन ने पकाई देबे एवं लुण ताकू अदारे कोट होला परी किंबा अदाटा लुण रे भरी होइकी रहिला परी पकाई देबे। दुईटा जाक को 10 रु 15 मिनिट पर्यंत भल से भाजिवे जते जाके लुणटा कला न हो जाए एवं अदाटा धला हो जिते आपण ए जगह को पलि आसबे अदा तक पैन नु काढ़ीदेवे एवं ए अदा को आपण गोटे जरी रे किंबा डब्बारे रखिपारे। जितेबले भी आपण को ठंडा काश कफ जर किंबा आपण छाती रे अधिक जंत्रणा होची आपण छाती रे अधिक कफ जमा हो जाउची गला दरज होची एही अदा को आपण जदि दिन जाक भितर गोटी रु 2 थर खाउचंती ताहले देखिबे किपरि आपणकर एही सब समस्या धीरे धीरे कमी जिवो। ताहले दर्शक बंधु आज आपण जानिगले 3टा घरोई उपचार जोटा आपण जदि करूचंती ताहले किपरि आपणकर ठंडा काश कफ जर एवं छातीर जंत्रणा सहित गला दरज मध्य कमी जाई थाए। ताहले दर्शक बंधु एई घरोई उपचार आपण निश्चित करंतु एवं आपणकर कोन अनुभव रही सेटा आम सहित कमेंट सेक्शन में शेयर करंतु। आजिर वीडियो को शेष पर्यंत देखिया पे अनेक अनेक धन्यवाद। आपनक सहित पुणी देखा हबो अन्य एक नुआ वीडियो रे। सेते पर्यंत मते विदाय दियंतु। रहुची नमस्कार।